ये अब मेरे हाथों में देख रहे हैं सदरी कफ सिरप, जो कि हर्बल कंपनी के द्वारा बनाया गया है, यानी कि हमदर्द कंपनी के द्वारा बनाया गया 100 ml के पैक में आता है। अगर बड़ों को लेना हो तो 10-10 ml करके 3 टाइम, और छोटे बच्चों को 5-5 ml करके 3 टाइम इसको बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। जो सूखी खांसी हो या गीली खांसी हो उसके लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि एक हर्बल दवा है। इसका उपयोग आप बहुत आसानी से कर सकते हैं। इसको आप किसी भी डॉक्टर के सलाह के अनुसार भी इसको बहुत ही आसानी से ले सकते हैं, क्योंकि एक आयुर्वेदिक दवा है, यूनानी दवा है। कोई साइड इफेक्ट हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम आपकी पूरी सहायता करने की कोशिश करें।